छोटी गाड़ियों में टायर्स को चेंज करना आसान होता है, लेकिन बुलडोजर और बड़े बड़े लोडर के टायरों को बदलना काफी कठिन होता है। असल में दोस्तों, खदानों में चलने वाले बड़े ट्रक्स और बुलडोजर में लगे टायर काफी बड़े होते हैं। तो जब कभी ये बड़े टायर पंचर होते हैं तो इन्हें बदलने के लिए सीढ़ी लगाकर इनके नट बोल्ट खोले जाते हैं, जिसके बाद हाइड्रोलिक पावर्ड फोर्कलिफ्ट लगाई जाती है जो इतने बड़े टायर को पकड़कर कुछ इस तरह से निकालती है। इसके बाद टायर बदल के वापस नट बोल्ट कस दिए जाते हैं, जिसमें काफी समय लगता है। और क्या आपको पता है कि मशीनों में यूज होने वाले इन बड़े टायरों की कीमत 50 लाख रुपए तक हो सकती है। बाकी दोस्तों, आप कमेंट करके बताओ कि दुनिया की सबसे बड़ी टायर कंपनी कौन सी है जिसके टायर इन बड़ी मशीनों में भी यूज किए जाते हैं।